नमस्कार, मैं हूं नवनीत कुमार और आप देख रहे हैं द SD न्यूज़। लोक आस्था के महापर्व छठ को लेकर के पटना में अब फिजा बदलने लगी है और किस कदर लोक आस्था के इस महापर्व को लेकर के लोगों में श्रद्धा है, विश्वास है और किस तरह वो छठी मैया की पूजा करते हैं, इसको लेकर के देखिए अभी हम काली घाट पे हैं और हमारे साथ बांसुरी वादक संजीव जी भी हैं और ये भी मतलब छठ में बड़ी अगाध श्रद्धा है इनकी और उन तमाम चीज़ों को ये अपने बांसुरी के जरिए निकाल रहे हैं। संजीव जी, अभी हम लोगों को क्या सुना रहे हैं आप? छठ मैया का गाना सुनाने जा रहा है। छठ मैया का कौन सा गीत गाएंगे आप? ये जे केलवा जे फरलाई घाउरे से ऊपर सुगा बैठी बैठी जाए। तो देखिए बड़ा ही परंपरागत गीत है और छठ में ये गीत सभी लोगों ने सुना भी है और ये जब गीत बजता है तो पूरा जो माहौल है वो भक्तिमय हो जाता है और उससे जो छठ मैया की जो महत्ता है, जो छठ पूजा के प्रति लोगों की श्रद्धा है वो और अटूट होती है, प्रगाढ़ होती है। तो संजीव जी, आपसे हम आप कहेंगे कि आप अपने बांसुरी से हमें छठ मैया का गीत सुनाएं। जी। तो देखिए संजीव जी जो हैं वो प्रोफेशनल बांसुरी वादक नहीं है, ये पेशे से ड्राइवर हैं, एक चिकित्सक की गाड़ी चलाते हैं, लेकिन बांसुरी का शौक़ इनको काफ़ी लंबे समय से है और जब कभी इनको फुर्सत मिलता है तो गंगा नदी के किनारे सुकून की तलाश में आते हैं और ऐसी ही मीठी मीठी अपनी बांसुरी से धुन निकालते हैं और लोगों का दिल बहलाते हैं, अपना भी दिल बहलाते हैं। तो अभी चूँकि छठ पर्व की तैयारी चल रही है तो इनको कहीं ना कहीं छठ पूजा को लेकर के काफ़ी मन में श्रद्धा है और उसी श्रद्धा को ये अपने गीतों के जरिए व्यक्त कर रहे थे। तो बहरहाल ऐसी तमाम और खबरों को हम आपके लिए ढूंढ के लाते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा चैनल द SD न्यूज़ और इसको लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।